हेलो दोस्तों, आप सभी ने मॉन्स्टर कार तो देखी होगी। क्या होगा अगर हम मॉन्स्टर कार बनाए। जी हाँ दोस्तों, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों मॉन्स्टर कार बनाने के लिए हम लेंगे ट्रैक्टर के बड़े वाले टायर। जी हाँ दोस्तों, जब तक हम अपने गाड़ी में ट्रैक्टर के टायर लगा रहे हैं, मैं आप सभी लोगों से दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ। तो दोस्तों हमारी मॉन्स्टर कार बनकर तैयार हो चुकी है, दिखने में तो बहुत ही सुंदर लग रही है। तो दोस्तों अगर आप भी मॉन्स्टर कार में बैठे होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना, तो मैं भी देखूँ किस किस ने मॉन्स्टर कार में बैठी है। तो दोस्तों हमारी मॉन्स्टर कार बहुत अच्छे तरीके से चल रही है। दोस्तों इसके लिए एक लाइक तो बनता है यार।